गगन जी, आपसे बात करना है हमें, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए आप। मिस्टर गगन, आपका फोन बज रहा है। गगन जी, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए वरना आपका फोन कट जाएगा। प्लीज गगन जी, आपके चाहने वाले बहुत ही देर से कॉल कर रहे हैं आपको। अपना कीमती टाइम में से केवल थोड़ा सा टाइम निकालकर फोन उठा लीजिए गगन जी, प्लीज, वरना फोन कट जाएगा।